चल रहा है, तो प्लीज गाइस सपोर्ट करो। अगर गाइस आप एक लाइक करते हो तो हमारा चैनल काफी तेजी से ग्रो होगा, जो कि मुझे बहुत खुशी होगा। इसलिए गाइस लाइक कर देना। मुझे अभी भी लाइक बहुत कम दिख रहे हैं, इसलिए गाइस अब आप लाइक कर दो। और गाइस आपको थैंक यू सो मच, क्योंकि गाइस मैंने हर वीडियो में बस आपसे लाइक मांगा है, लेकिन आप लोगों ने सब्सक्राइब भी कर लिया। थैंक यू सो मच। और गाइस आपको मैजिक दिखाता हूँ। अगर आपके मोबाइल में 8 बज के कुछ मिनट हो रहा है, तो अगर आप अभी सब्सक्राइब करते हो तो मुझे दिखेगा, क्योंकि गाइस मैं 8 से 9 बजे तक मेरा सब्सक्राइबर जो प्लस होता है मैं उसी को देखता हूँ। गाइस अगर आपको यकीन नहीं हो रहा है तो आप अभी कमेंट करो, मैं आपको रिप्लाई करता हूँ। गाइस आपसे बातें करते करते हमारा इल्यूजन भी कंप्लीट हो चुका है। और गाइस आपको ये 3D इल्यूजन कैसा लगा कमेंट में बताओ। और गाइस लाइक करना भूलना नहीं। चलो बाय। Patience is waning, is this entertaining? My patience is waning.